मेळघाटातल्या हरिसाल येथील वनपरिक्षेत्र अधिकारी दीपाली चव्हाण यांनी आपल्या वरिष्ठांच्या जाचाला कंटाळून आत्महत्या केली होती ही आत्महत्या करण्यामागील नेमके कारण काय याचा सुगावा पोलीस घेत आहेत या आत्महत्येस प्रवृत्त करणाऱ्या विनोद शिवकुमार या उपवन संरक्षकाला पोलिसांनी नागपूर येथून ताब्यात घेतल्यानंतर त्याला धारणी येथे नेण्यात आले आणि धारणी येथे त्याला दोन दिवसांची पोलीस कोठडी देण्यात आली मात्र या प्रकरणामध्ये दीपाली चव्हाण आणि विनोद शिवकुमार यांची एक ऑडिओ क्लिप समाज माध्यमांवरती व्हायरल झालेली आहे माध्यमांवर निकलने वाले लेकिन वो सर इंटार करे हरि कोण कोण पटवारी सर आहे ठाकरे सर पाटिया की तरफ गे अभि वर चे निकल गे मोरे सर चौधरी सर सीधा धार्मिक वाले किस काम पर सर वो डीवाई है ना वहाँ के वो उन, के के आ, उन दोनों, उन दोनों के तो पहचान है। के हैं हाँ रवाना करोने के बताया हमने इसमें बिल्कुल बचने वाले आगे तेरे को तो तुम, तुम, हाँ. तो तुम ज्यादा वो मतलब तुम्हारा कुछ पता नहीं क्या चल रहा है वहाँ पर तो जाना कोई बातें नहीं है सर

पंद्रह बीस मिनट में तेरे ऊपर अट्रह चीज लगा के नहीं लगा की नहीं और मैं बिल्कुल मतलब मैं भी करने वाला तेरे ऊपर अट्ठारह चीज लगाने के लिए ठीक है वो सुनने के बाद तुम अगले स्टेप में आओ अभी एमएलए साहब ऐसी तेरे को फोन आया था तो क्या एक्शन करते नहीं हुए क्यों फोन बंद करके रखी ठीक है फोन को नेटवर्क का है फोन तो का नेटवर्क कहा है ऐसे ऐसे बात करेगी नेटवर्क नहीं था ना मैंने मैं तेरे ऊपर एड्रेस में करमेंड करता बिल्कुल सर तो मैंने वो जामुन करके फोन से आपको अरे तुम ढंग से बात करो पहले समझ तो से तुम्हें हम लोग इतना लगे हुए तुम्हारे ऊपर एक मंदिर कैसे बचाया हम लोगों ने अभी तुम इसी ऊपर अभी लग गए यहाँ पर एक कैंसर अभी वो एमएलए साहब बोल रहे मेरे को बोल रहे तुम्हारा आर एफ का मेरे फोन उठाती नहीं मेरे फोन को सर मुझे फोन उठाती नहीं वो मेरे फोन को सर कल तो मैंने खुद ही आपको जामन जाते उठा नहीं वो मेरा फोन तो सर कल मेरे पास नहीं था मुझे उनका फोन नहीं आया हाँ फोन मेरे पास ही होता है लेकिन उठाते क्यों नहीं है तुम सर मांगिया में समझ लोग मांगिया सिर्फ मांगिया में सिर्फ सुनो कल साढ़े चार बजे को वहाँ से निकलो तुम और लोगों को बोलो जो माफीनामा लिखे जाएगा उसको हम कोई नहीं, नहीं करेंगे जो माफीना नहीं लिखे जाएगा ये बोला नहीं मेरे मेरा हाँ, उसी टाइम पे हम लोग निकल गए थे ना सर सब पर आपने जिस टाइम पे बोला था उसी टाइम पे सर ट्रैक्टर हटाया था वहाँ ऐसी उसी टाइम पे तुमने ट्रैक्टर हटाया उसके बाद फिर गाड़ी को रोका क्यों लोगों ने की वो आरोपी हरिसर में भेजा था उसको जब तक नहीं लाते तब तक नहीं आने देंगे ये किसने भेजा मैंने भेजेगी कितने भेजा

एमएलए मैडम एमएलए मैडम कौन है एमएलए मैडम का नाम बताओ नवनीत राय एमएलए एमएलए मैडम है वो नवनीत राय सॉरी राजकुमार पटेल उनका फोन भी नहीं आया था आ, तुम बड़ा तुम, तुम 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 ना थोड़ा बिल्कुल ये शांत हो जाओ दीपाली ठीक है तुम्हें अभी तो मैंने वायरस से बुलाया तेरे सब शर्म है तुम वायरस में नहीं आते मेरे को फोन कर रहे हो वायरलेस में बुराई तुम्हारा लोकेशन पता लगाने के लिए तो तुम मुझे कर तो पे बात करते तुम से बात कर रहे हो वायरलेस से आके बात करती हूँ इधर अच्छा कौन बीजे वनपाल आप अभी कहाँ पर हो हरिशल में हम लोग गाड़ी में गाड़ी में से निकलते बहुत बड़ा काम है कहाँ पर हो संकुल ऑफिस में कहा

यांनी दिपाली चव्हाण यांना किती प्रचंड मानसिक त्रास दिला असेल याची कल्पना येते तर एकीकडे विनोद शिवकुमार यांच्या बोलण्यामध्ये अमरावतीचे पोलीस अधीक्षक यांच्या नावाचा सुद्धा उल्लेख आढळून येतो त्यामुळे अमरावती जिल्ह्यामध्ये असलेल्या दाक्षिणात्य अधिकाऱ्यांचे एकमेकांसोबत असलेले सलोख्याचे संबंध हे जनमानसाच्या समोर आल्याची चर्चा अमरावती जिल्ह्यामध्ये सर्वश्रुत होताना दिसत आहे ऑडिओ क्लिप जी व्हायरल झालेली आहे त्यामध्ये विनोद शिवकुमार शिवकुमारासा वनपरिक्षेत्र अधिकारी दीपाली चव्हाण यांनी आत्महत्या केल्याचे उघड झाले आहे मात्र धारणी पोलिसांनी आरोपी विनोद शिवकुमार याला न्यायालयामध्ये नेताना हातकड्यांचा उपयोग का केला नाही यामुळे धारणी शहरामध्येच नव्हे तर अमरावती जिल्ह्यामध्ये उलटसुलट जनचर्चा सुरू आहे अगदी साध्या आरोपीला सुद्धा न्यायालयामध्ये नेताना पोलीस हातकड्यांचा उपयोग करतात मग विनोद शिवकुमार याला न्यायालयामध्ये नेताना धारणी पोलिसांनी हातकड्यांचा उपयोग का केला नाही शिवाय दोन दिवसाचा न्यायालयाने जो पोलीस कस्टडी रिमांड दिलेला आहे त्यामध्ये फारसे काही निष्पन्न होते की नाही अशी उलटसुलट जनचर्चा अमरावती जिल्ह्यामध्ये सुद्धा सुरू आहे अमरावतीच्या खासदार नवनीत राणा यांचा सुद्धा उल्लेख शिवकुमार आणि दीपाली चव्हाण यांच्या बोलण्यामध्ये आलेला आहे जर खासदारांनी मनावर घेतले असते तर ही आत्महत्याच घडली नसती असे सुद्धा धारणी व येथील नागरिकांचे मत आहे मेरा एक ही रिक्वेस्ट आहे आज हमारे अमरावती की खासदार मॅडम इस बारे में दीपाली चौहान कंप्लेंट की थी और एक महिला अधिकारी एक आर एफ ओ नॉट पर्सन एक आर एफ ओ अगर एक खासदार मैडम के पास में कंप्लेन करती है फिर भी उसके ऊपर सुनवाई नहीं होती उसे आत्महत्या का रास्ता अपनाना पड़ता है तो फिर ये क्वेश्चन की बात है कि आप ज़्यादा समझदार हैं और इस चीज़ पर कार्रवाई अभी तक तो क्यों नहीं करी क्यों नहीं हुई गई यहाँ मेरा एक सवाल है क्या हम महिलाएं प्रोटेक्टेड है कि नहीं है हमारी महिला खासदार मैडम से मेरा रिक्वेस्ट है कि इस बारे में अगर उनके तरफ से अब भी कार्रवाई नहीं होती इसके ऊपर तो फिर कोई अर्थ नहीं है कि हम महिला के राज में हम सक्षम खुद को प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड महसूस करें धारणी तस्मीन शेख सुलेमान मेमन व जुगल किशोर जयसवाल सह विदर्भ न्यूज ब्यूरो अमरावती